बात में डाल दें उसको ऑन करेंगे ड्यूटी मिलेगी लैंप चल पड़ेगा, उसको ऑफ करेंगे लैंप बंद होगा। कंट्रोल हो गया ऐसा। सेम इसी तरह स्विच टू के टर्मिनल से निकाल के सॉकेट के खाली पॉइंट के साथ निकाल देंगे। यूनिट स्विच ऑन करेंगे, बोले यहाँ पॉइंट की यहाँ पॉइंट की जो भी चीज़ लगाएंगे वो अपना काम करना शुरू कर देंगे ऐसा। उसको ऑफ कर देंगे, कनेक्शन खत्म हो जाएगा। और इस चीज़ का आपने एहतियात करनी है, क्योंकि तदाबीर में लिखा है इलेक्ट्रिकल जोड़ मजबूत से लगाएं। अगर कहीं जोड़ लगाना हो तो जोड़ मजबूती से लगाना है, कस के लगाना है, और उसको दूसरे से टेप भी करनी है। नेक्स्ट, फेज तार को हमेशा स्विच में लगाएं। जैसे ये फेज है, जैसे के साथ चेक करें, इसमें फेज आ रहा है उसको डिस्प्ले दे, जो न्यूट्रल है उसको होल्डर, सॉकेट या इंडिकेटर लाइट है उसमें न्यूट्रल का